आप सबों को डॉक्टर शिवानंद का हार्दिक प्रणाम। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ एवं आनंदित होंगे। हम अपने चैनल में आपका स्वागत करते हैं और आज हम आपके लिए जो उपचार लेकर आए हैं वह है एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आस्थमा के लिए। यदि आप आस्थमा से पीड़ित हैं, आपको सांस में तकलीफ है, आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, ब्रीथलेसनेस का प्रॉब्लम है, आस्थमा से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो आज का उपचार आपके लिए बहुत ही लाभप्रद है। आप इस उपचार को हर दिन प्रयोग में लाएं, देखेंगे आपकी जो आस्थमा है वह दिन प्रतिदिन कम होते जाएगा। आपके लंग्स, आपकी इम्यूनिटी बिल्कुल एकदम स्ट्रांग हो जाएगी और आपको सर्दी, खांसी, जुकाम यह भी नहीं होगी। चलिए जानते हैं उपचार कौन सा पॉइंट है। आप अपने राइट हैंड साइड में, अपने दाएं हाथ में यह देखें, यह हमने मार्क कर दिया है। यह जो पॉइंट है यह अपेंडिक्स का कॉरेस्पोंडेंस पॉइंट है। आप इस पॉइंट के ऊपर में व्हाइट बियोल मैग्नेट चक्रा जो है, चक्रा मैग्नेट व्हाइट, आप इसके ऊपर लगाएं और ठीक आप देख रहे हैं इसके नीचे यह जो पॉइंट है, यह पॉइंट स्टोमक 25 नंबर का पॉइंट है। आप इस पॉइंट के ऊपर, और यह जो पॉइंट है अपेंडिक्स का कॉरेस्पोंडेंस पॉइंट, इसके ऊपर आप बियोल मैग्नेट, आप एक मेडिटेप लें, इसके ऊपर आप इस तरह से व्हाइट बियोल मैग्नेट आप देख सकते हैं। यह जो बीच में व्हाइट मैग्नेट है और इसके चारों साइड ये चक्रा जो है यह येलो मैग्नेट है। इस मैग्नेट को आप इस मेडिटेप के ऊपर लें और आप इसे इस पॉइंट के ऊपर इस तरह से लगाकर 3 से 4 घंटे के लिए आप इसे लगा हुआ छोड़ दें। इसके ऊपर इस तरह से लगाएं। इसे आप इस तरह से लगाकर 3 से 4 घंटे के लिए लगा हुआ रखें। आप देखेंगे आपकी जो आस्थमा की प्रॉब्लम है वो दिन प्रतिदिन कम होते जाएगा और आपकी लंग्स बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगा और आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ जाएगी। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें।